हेलो दोस्तों, क्या आपको पता है किंग कोबरा दुनिया का सबसे जहरीला सांप होता है। इसकी 1 ग्राम जहर से इंसान को 150 बार मारा जा सकता है। फैक्ट नंबर 2, कंगारू पानी में भी आसानी से तैर सकता है। फैक्ट नंबर 3, घोंघा अपने पैर से सांस लेता है। फैक्ट नंबर 4, टिड्डे के खून का रंग सफेद होता है। फैक्ट नंबर 5, चूहा बिना पानी पिए ऊंट से भी ज्यादा जिंदा रह सकता है। फैक्ट नंबर 6, सांप लगातार 3 वर्ष तक सो सकते हैं। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।